हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। अभी मैं अपने बड़े वाले बेटे की और छोटे वाले की बहुत डांट लगा रही थी, जो कि बाहर बैठे हुए हैं। और मैं अंदर से उनकी डांट लगा रही थी, क्योंकि ये लोग सारा सामान अपना ऐसे ही रोज़ बेड पे छोड़ के और निकल जाते हैं। और उसके बाद मुझे सारा सामान सेट करना पड़ता है। इस वजह से मैंने इनकी बहुत डांट लगाई। आज तो लग रहा है कि मेरा दिन ही ख़राब है। आज तो मैं जो काम कर रही हूँ वो मेरा ख़राब ही होता जा रहा है। आज जब मैं शाम को खाना बनाने लगी, डिनर की तैयारी करने लगी, सारा डिनर मेरा बन गया। उसके बाद जब सिर्फ मेरे को थोड़ा सा दाल में तड़का लगाना था, इतने में ही मेरी गैस ख़त्म हो गई। फिर क्या था, इतनी गर्मी में अगर एक बार छोड़ दो खाना बनाना तो दोबारा फिर आने का मन नहीं करता। और घर में सिर्फ बड़ा वाला बेटा या मेरे हस्बैंड ही सिलेंडर लगाते हैं, क्योंकि मेरे को तो सिलेंडर लगाने में बहुत डर लगता है। मैंने कहा चलो मैं इंडक्शन निकाल के इसी पे तब पे तड़का लगा लेती हूँ। नहीं तो अगर एक बार छोड़ दिया इतनी गर्मी में तो मैं तो दोबारा फिर लगा ही नहीं पाऊँगी। फिर मैंने क्या किया कि इसमें तड़का लगाना स्टार्ट किया। उसके बाद आज तो पता नहीं मेरे क्या हो रहा था पूरे दिन। जो भी कुछ मैं इतनी गर्मी में बनाती थी, इतना इफ़ेक्ट लगाती, और उसके बाद भी मेरे को सारा खाना अपना जितना भी मेरा डिनर था वो सब कुछ मुझे फ्रिज में रखना पड़ा। और बच्चे जो बाहर गए हुए थे, छोटा वाला बेटा इंस्टीट्यूट गया हुआ था, बड़ा वाला बेटा मार्केट गया हुआ था। फिर मैंने सोचा दोनों का टाइम एक ही था आने का। मैंने सोचा चलो उन लोगों के लिए छोटा मोटा कुछ बना देते हैं खाने पीने के लिए, जब तक ये लोग आएंगे। और फिर इसके बाद जब मैं उनके लिए शाम को बनाने लगी तो वो भी मेरे को सारा का सारा जितना भी, वो तो शुक्र है कि मैंने बस एक ही सैंडविच बनाया था, वरना बाकी सब मेरा ख़राब ही हो जाता। और वो सब भी मेरे को फ्रिज में रखना पड़ा। क्यों रखना पड़ा ये तो आप अब आगे जाके पूरा वीडियो देखिएगा। बच्चे तो बच्चे, और बड़े ने भी आज मेरा सही में हेडेक हो गई आज, कर दिया मेरे तो। बच्चों ने तो मेरे साथ किया ही किया कि जो मैंने उन लोगों के खाने पीने के लिए जो छोटा मोटा कुछ बनाया वो बाहर से कुछ ना कुछ लेके आ गए। और उसके बाद जब मैंने डिनर बनाया तो सारा डिनर फ्रिज में रखना पड़ा। किस लिए, वो देखिए, और कितनी मेहनत की थी मैंने। आगे जाके आप पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि ऐसा क्यों करना पड़ा। अब आगे देखिए आप पूरा वीडियो।